सादर नमस्ते। आज का स्वास्थ्य टिप्स है उज्जयी प्राणायाम। आइए जानें इसे कैसे करें और किस रोग में यह लाभकारी होता है। पहले आप करने का तरीका जान लीजिए। सबसे पहले आप खाली पेट बैठिए और जो ये आपकी पैराथायराइड थायराइड ग्रंथि है इसे खींचते हुए महसूस करें। फिर आप ऐसे अभ्यासी होकर के इसे लंबा श्वास भरें। ठोड़ी को यहाँ जलंधर बूंद के रूप में सीने के साथ चिपकाएं। यथाशक्ति ठोडी को यहाँ जलंधर बंद के रूप में आप 30 सेकंड 40 सेकंड 1 मिनट तक लगाए रखें। उसके बाद में दाई नासिका रोके बाएं से आप श्वास छोड़ दें और यह बहुत अच्छा रहता है थायराइड के लिए, जो है गले के बैठने के लिए, टॉन्सिल के लिए, इवन गले के कैंसर तक के लिए स्वस्थ रहें।